हेलो गाइस, तो आप लोगों का स्वागत है मेरी नई यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है वेस्टर्न पेंडू। मैंने अपना इंट्रो वीडियो पहले वाली वीडियो में दे दिया था, होप आप लोगों ने वो देख लिया हो। तो लेट्स प्ले पबजी, क्योंकि पहला वीडियो मेरा पबजी पे ही जा रहा है। मैं और भी वीडियो डालने वाला हूँ लाइक पीसी गेम्स पे, तो आप होप आप लोगों को वो भी पसंद आएंगे, लेकिन पहला वीडियो मेरा पबजी पे जा रहा है। आइला, मैं तो क्रिश बन गया, कूद भी सकता हूँ। मैं जैसे ही इस मकान के पास पहुंचा तो ऊपर वाले फ्लोर में सेकंड कमरे में एक बंदा था, सेकंड रूम में। तो मेरे पार्टनर ने वहाँ के ऊपर एक बंदा है, तो जैसे ही मैं ऊपर चढ़ा तो वो मुझसे मार रहा था, तो मैंने उसे भी नॉक कर दिया। मुझे लगा कि अंदर पार्टनर इसमें संभल कर गया, लेकिन वहाँ पर कोई नहीं था, तो उसको उड़ाकर मुझे डीपी मिल गई। दोस्त गाइस, मेरे फेवरेट गन जो पबजी में है वो डीपी है, M416 है और AWM है। बस मुझे अगर ये तीन एक साथ पकड़ने को मिल जाते तो बहुत मज़ा आता जाता, लेकिन हम सिर्फ 2 गन्स उठा सकते हैं। तो यहाँ मेरे नंबर 4 का क्रिएट बन गया। बुरी हालत थी, लेकिन इसकी गोलियाँ मिल गई। चलो नंबर 1 मुझ पर ही हमला कर रहा था, लगता है इसको मैं ही बंदा दिख गया, लगता है नया नोब है बेचारा। ये गाइस वहाँ बंदा भाग रहा था, नंबर 1 ने देखने ही नहीं दिया और खुद नॉक हो गया। तो अभी एक बंदा सीढ़ियों से चढ़ के आएगा, मैंने निशाना रखा ही है। जैसे ही वो आएगा मेरी 0 लाइफ पर मैं उसे मार दूंगा, ये मुझे पता है। हाँ, रुक गया। नीचे और भी बंदे हैं, लेकिन वो उनमें से कोई ऊपर नहीं चढ़ेगा, क्योंकि वो जानते हैं कि अंदर मैं बैठा हूँ। हाँ। बंदे तो पबजी में आते रहते हैं, लेकिन अभी कोई नहीं आएगा। नंबर 1 नंबर 1 ओह नंबर 1 एक और कोड आ रही है। गुड गुड, तू मेरा बालक जैसा है यार। मुझे नंबर 4 की अफसोस हो रहा है कि वो मर गई, मर गया है मर गई जानता नहीं हूँ। ऐसे उसके 2 रूप थे, वो एक लड़की भी है एक लड़का भी था। हो सकता है वो लड़का हो, लेकिन वो लड़की थी, पता नहीं क्या था। M4 नहीं है यार।
और हाँ गाइस, एक बार बता दूँ, जब भी आप खुले रास्ते पे पबजी में दौड़ रहे हो, जंप्स या यहाँ लेफ़्ट राइट घूमा करिए, क्योंकि भरोसा नहीं है, बंदा कहीं से भी फायर कर सकता है। इसलिए मेरी तो यही आदत है कि मैं कूद वूद कर यहाँ वहाँ चलता हूँ। लेकिन पबजी वालों ने एक गलत चीज़ रखी है यार, लेवल 3 बैग। लेवल 4 नहीं रख सकते थे और मार पहुँच जाता। वैसे भी तो मुझे लेवल 3 भी नहीं मिला। तो भाई जब मैं चल रहा था तो मुझे बंदा दिख गया, मुझे लगा ये चेंडी है, लेकिन ये तो बंदा निकला। और भाई पीछे भी एक बंदा था। ओ यार ये चींटियों की तरह कपड़े क्यों पहनते हैं? मेरी तरह नहीं पहन सकते। इसे मैं भी कुछ प्रो प्लेयर नहीं हुआ क्या? मैं प्रो प्लेयर नहीं? अरे 21 बंदे बच गए। बरंगा हुआ क्या कमीना? अरे रुक। गाइस मैं किसी से डरता नहीं, इसलिए ये देखो मेरा स्टाइल क्या है। अरे टावर पे नाच रहा है। अरे मैं तो टावर पे नाच रहा हूँ मैं। यहाँ मैं आया ताकि गाड़ी मिल जाए, लेकिन मैं भूल गया था ये नया मैप है, तो यहाँ गाड़ी नहीं होगी। क्योंकि अगर आप पबजी पहले से खेल रहे तो आपको पता होगा कि यहाँ पर पहले गिराज हुआ करता था जहाँ गाड़ी थी, लेकिन अब नहीं है। अरे चर्च तपस्या, मैं आ रहा हूँ। फादर मैं आ रहा हूँ फादर, मुझे बचा लो फादर। मैं आपके सामने पैर झुकता हूँ, मैं आपके सामने झुकता हूँ। मुझे चिकन डिनर करा दो प्लीज़, चिकन डिनर करा दो प्लीज़। मैं आपके सामने भीख मांगता हूँ। भाई मुझे इस पबजी वाली रैंगल मैप से बचा लो। प्लेन प्लेन, रुको, मुझे भी साथ ले भाई, मुझे साथ ले। यार लक नहीं है, लगता है ये रैंगल में मरना ही तय है। देखते हैं क्या होगा। गाड़ी में भी लगता है मैं बच सकता हूँ यार, मैं बच सकता हूँ। मैं बच गया माँ। तो भाई मैं पहले चीज करूँगा, मैं गाड़ी चलाता तो
तो गाइस वहाँ पर ड्रॉप था तो मैं ड्रॉप के पास गया, नंबर 1 वहीं था। लगता है ड्रॉप ले लिया कमीने ने, पता नहीं, ड्रॉप तो ले लिया। तो अब हम निकल गए हैं, लगता है शायद हो सकता है चिकन डिनर हो जाए, पता नहीं गाइस। एक मिनट कहाँ है, रजौक जाते हैं, चलो ठीक है रजौक चलते हैं, रजौक चलते हैं। तो मैंने देख ओ ड्रॉप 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 ड्रॉप, चलो ड्रॉप के पास मैं हूँ, सुपर मैं इसके ऊपर भी गाड़ी चला दूंगा। फंस गया माँ, मैं फंस गया माँ, मैं फंस गया माँ। आई लाइक जादू माँ, मैं बच गया माँ, थैंक यू माँ। माँ मैं फिर फंस गया माँ। तो गाइस यहाँ बंदे आ गए हमारे पास, और यहाँ गेम एक मतलब गेम में लक सा मिल गया हमें। और अभी वैसे मैं पहले नहीं बोलूँगा, पहले देख लीजिए वीडियो फिर पता चल जाएगा। इस बंदे को तो मैंने मार दिया। तो गाइस उस सामने वाले घर में दो बंदे थे, जिनमें से एक ने मुझे भी थोड़ी देर बाद नॉक कर देगा, अभी नहीं थोड़ी देर बाद। और वो बंदे लड़ रहे हैं पीछे वाले बंदों से। नंबर 1 के पास बंदे गए और नंबर 1 उन्हें उड़ा देगा, इतना तो पता ही है, उतना भी नो प्लेयर नहीं है वो, उसे मदद चाहिए। नहीं नहीं, सबको साफ कर दिया इसने। अल्लाह भूत भूत भूत। गाइस फायरिंग फिर से चालू हो गई, मुझे लगा नंबर 1 ये भूत बन के यहाँ से आ गया। तो अब हम जा रहे हैं घर की तरफ, लेट्स गो। नंबर 1 क्या कर रहा है, अच्छा रिलाइव ले रहा है, नहीं नहीं एनर्जी ड्रिंक। हाँ लेकिन मैं भी बावड़ा हूँ, मेरे पास 4x से 2x से देख रहा हूँ। अच्छा 4x लगा दिया मैंने, ये गया वो, ये नहीं नहीं, अब यही बंदा उड़ाएगा मुझे, लेकिन उड़ा नहीं सकता क्योंकि हम भी बड़े नो प्लेयर नहीं है, प्रो है प्रो। तो गाइस यहाँ पे मैं लेटते लेटते जाऊँगा, ये मेरी सबसे बड़ी गलती, क्योंकि
लाल रंग जल्दी दिख जाता है और उसको मैं भी दिख गया। तो बंदा यहाँ पर मुझ पे गोलियाँ बरसाएगा। आई आई, लेकिन मरने तो वाले नहीं हम भाई, सॉलिड प्लेयर है। तो गाइज अब उन दोनों की मौत आने वाली थी क्योंकि हम दोनों वहाँ जा रहे हैं। नंबर 1 ने से उड़ा दिया। अब दूसरा बंदा है, उसको भी नहीं छोड़ेंगे, उसको भी नहीं छोड़ेंगे। कहाँ है कमीना बैठा? ये लगा ले एक इंजेक्शन। अब तो गए वो, अब तो गए, दिख गए दिख गए। ओ 3 बंदे, तीनों की मौत आई। चल चल तू यहाँ थे जब, मैं तो दूर से आऊँगा। चलो भाई, ऊपर है नंबर 1 ने 2 को नॉक कर दिया, लेकिन वो भूल गया कि ऊपर भी एक बंदा है, फुट स्टेप आ रहे हैं। कोई बात नहीं, उसकी मौत मेरे हाथों लिखी है यार। फिर से जाके नहीं है नंबर 4 बैग। चलो चलो, मर गया वो, गया गया गया, मुझे मरेगा मुझे मरेगा मुझे मरेगा। उठ, सामने वाले, वो सामने बंदे लेकिन मुझे दिख नहीं रहे। एंड में ज़रूर दिख जाएंगे, लेकिन पहले ही दिख जाते तो आसानी हो जाती। M4 ले लिया यार, मिल गया, फेवरेट गन मिल गया मेरा मुझे। लकी लकी, आई एम लकी दिस टाइम। तो गाइज यहाँ पर एक बंदा आ जाएगा, हो गया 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 गया। तो मैं पबजी में बड़ा मज़ा आता है मुझे जंपिंग मारने में। तो ये मारी मैंने कूल जंप। तो गाइज अब हम 2 वर्सेस 2 आ गए हैं मैच में। वो बंदे नदी पार करके मिलेंगे। क्या तेरे पीछे हूँ? अरे भाई, तू कौन सा उतना बड़ा प्लेयर है, तू बचाएगा? हाँ तो गाइस, मुझे यहाँ पे एक आइडिया क्यों ना स्मोक मारा जाए। उसे लगेगा कि मैं वहाँ जा रहा हूँ, लेकिन नंबर 1 पे हो, उसको लगा मैं स्मोक बम मार रहा हूँ ताकि हम आगे बढ़ें, और वो आगे गया। और अब उसका हश्र आप खुद देखेंगे। हमारा प्यारा नंबर 1 जा। वो उस पेड़ के पास बंदा है, मुझे दिख गया। एक कमीने को तो मैं गिरा ही दूंगा, लेकिन नंबर 1 मैं जानता था। मैंने पहले ही कहा था उसका हश्र क्या होगा, आप खुद देख लीजिए। वो कमीना वहाँ गया। पकड़ लूँगा कमीने कमीने, बाहर निकल बाहर निकल। कहाँ है? ये गया, गया। अब तो उसको कोई रिलाइव देने ज़रूर जाएगा, लेकिन मैं ऐसा होने नहीं दूंगा। पहले ही मार गया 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 गया। नहीं बच गया, अभी जाएगा। कहाँ गया यार, मिल नहीं रहा। तो इतना भी मुझे दिखाने की, मेरे सामने वाले पत्थर यहाँ है, सामने वहीं पर बंदा है, लेकिन मैं तो बावड़ा इंसान चल गया आगे। ये को किल मिल गई, मुझे लगा बंदा भी दूसरा उधर ही होगा। एंड में पता चला कि बंदा कहाँ है।
तो गाइस बंदा उधर ही है और ये ले मारा उसने बॉम्ब। तो गाइस बंदा वहां है। ओ माँ मैं जीत गया, माँ मैं जीत गया, माँ मैं जीत गया। माँ मेरी मैगी बना, माँ मेरी मैगी बना। सो गाइस अगर आपको इस वीडियो में मज़ा आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा दीजिएगा। मैं फिर से आऊँगा अपनी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।